Good morning, kids. How are you all? Hope you all are fine at your home. Today I am here as your first class teacher of English. Today we are going to do our exercise work. As you all know, we already done with our second chapter, that is my grandparents. And I sent you video also, that you have to see that video, and I hope you all seen that video and understood about the full chapter. Now we are going to complete the exercises of the same chapter. Okay, now let's see. That is your cherry book, Macmillan book, lesson number 2, my grandparents. Our first work is exercises that true false. First you have to think about the answer. After that you have to see answer given by me. Okay, let's start. Nikhil lives in a small family. In that chapter there are lots of children. Nikhil, Stuti, Raghav, Mohit. Hope you all know Nikhil. Is Nikhil living in a small family? जो Nikhil था, क्या वो small family में रहता था या नहीं? That is false, because Nikhil lives in a big family. Now second one, Mohit loves his grandparents. जो उसमें मोहित की बात की गई है, क्या मोहित अपने grandparents को प्यार करता है? Yes, that is true. Now third one, Mohit does not go for a walk with his grandfather. बेटा see it very carefully. Here they have written that not, does not. Not is here na, ki wo nahi jata tha. But Mohit always go with her grandfather. So here is a not, then this word is, this sentence is false. Next one is, teacher says we must not make our grandparents happy. Now again see this very carefully. Teacher says we must not. They put not here. That teacher ने बोला कि हमें अपने ग्रैंड पेरेंट्स को खुश नहीं रखना चाहिए. एंड यू ऑल नो दिस इज ट्रू और फॉल्स. दिस इज फॉल्स. इस चीज के लिए हमें चैप्टर की भी जरूरत नहीं है, बिकॉज वी ऑल नो हमें अपने ग्रैंड पेरेंट्स को हमेशा खुश रखना चाहिए. नाउ वी हैव टू डू क्वेश्चन आंसर्स. सी द क्वेश्चन वेरी केयरफुली एंड रीड द आंसर वेरी केयरफुली. एज आई रिटन एनी कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर, एनी कॉमा इज देयर, एनी फुल स्टॉप इज देयर, एनी क्वेश्चन मार्क इज देयर, यू हैव टू राइट इट लाइक दिस ओनली. यू डोंट हैव टू एड एनी थिंग. जहाँ पर मैंने कैपिटल लिखा है यू हैव टू राइट कैपिटल वर्ड. जहाँ पर मैंने स्मॉल लिखा है यू हैव टू राइट इन योर नोटबुक इन अ स्मॉल लेटर. ओके, नाउ योर फर्स्ट क्वेश्चन इज, डज विनय मिस his grandparents. Beta, I want to tell you one thing, that see this. This is a second word, but there is a V. V which is capital, because Vinay. Vinay is a name. जब किसी का भी कोई name होता है तो उसका first word हमेशा हम क्या लिखते हैं? Capital. चाहे वो हमारी line के बीच में आए, center में या end पे क्यों ना हो. Okay. Does Vinay miss his grandparents? Now you have to tell me, क्या Vinay अपने grandparents को miss करता था? Tell me. Yes. Yes, Vinay misses his grandparents. जो Vinay था वो अपने grandparents को बहुत ज़्यादा miss करता था. And now see it carefully. After yes, you have to make a comma here. आप सब बच्चों को यहाँ पे comma लगाना है, because we take a pause. Yes, then we will wait. Yes, Vinay misses his grandparents. Next one is, what does the teacher ask Nikhil? जो टीचर थे उन्होंने निखिल से क्या पूछा? टीचर ने क्या पूछा था? टीचर आस्क्ड हु ऑल स्टे विद यू. टीचर ने निखिल से क्या पूछा, क्योंकि निखिल बहुत ज़्यादा हैप्पी था कि अब मेरी टर्न आएगी. तो उसकी फैमिली बहुत बड़ी थी, तो निखिल इसलिए हैप्पी था कि अब टीचर मेरे से पूछेंगे कि आपके साथ अब कौन कौन रहता है. नाउ थर्ड वन इज, डस मोहित्स ग्रैंडफादर टेल हिम स्टोरीज. जो मोहित के दादू थे, क्या उसको वो स्टोरी सुनाते थे? यस, मोहित्स ग्रैंडफादर टेल्स हिम स्टोरीज. जो मोहित के दादू थे उसको क्या करते थे? बहुत सारी अच्छी अच्छी स्टोरी सुनाते थे. नाउ हु मेक्स स्वीट फॉर मोहित? मोहित के लिए उसके घर पे उसकी स्वीट्स कौन बनाता था? उसके लिए हिज ग्रैंड मदर. मोहित के जो दादी मम्मा थे उसके लिए स्वीट्स बनाते हैं. जैसे आपके मम्मा या आपके ग्रैंड मदर आपके लिए बनाते होंगे. नाउ नेक्स्ट वन इज, चूज द करेक्ट आंसर टू फिल अप द ब्लैंक्स. इन दिस यू आर हैविंग ऑप्शंस. मैंने यहाँ पे आपको नहीं दी है, बट यू आर हैविंग अ ऑप्शन इन योर बुक. यू हैव टू गो थ्रू दैट ऑप्शन. आप उस ऑप्शन में से करेक्ट आंसर सिलेक्ट करेंगे, उसको अपने ब्लैंक्स में आप
फिल करेंगे. लेट्स गो एंड डू दिस. निखिल्स डैश स्टे विद देम. निखिल के साथ कौन कौन रहते हैं? उन्होंने जैसे दिया था ऑप्शन में आपके क्या है, अंकल या फ्रेंड्स. तो निखिल के साथ कौन रहता था? उसके अंकल. निखिल्स अंकल स्टेज विद देम. नाउ नेक्स्ट वन इज विनय स्टेज विथ हिज डैश एंड डैश. विनय किसके साथ रहता था? फादर एंड मदर. विनय स्टेज विद हिज फादर एंड मदर. थर्ड वन इज मोहित गोज फॉर अ वॉक विद हिज डैश. इन दिस यू आर हैविंग टू ऑप्शंस. वन इज ग्रैंडफादर एंड वन इज ग्रैंडमदर. नाउ यू हैव टू चेक द चैप्टर दैट विनय गोज, जो मोहित था, सॉरी मोहित किसके साथ जाता था? ग्रैंडफादर के साथ. मोहित हेल्प्स हिज डैश बाय वेजिटेबल्स. मोहित किसकी हेल्प करता था वेजिटेबल्स को खरीदने में? Grandmother, yes. Mohit helped his grandmother buy vegetables. Now I hope you all understood all the things. Now we have to come to our grammar part. This is your grammar part, beta. This is from beyond the chapter. ये आपके chapter में नहीं है. This is for your grammar portion. As you are having your grammar book, grammar way, some topics are put in this also. Language and grammar. Circle the naming words in the sentences given below. Now, first of all, you have to know what is naming words. Naming word means किसी का भी नाम, जैसे father हो, mother हो, किसी की quality हो, happy है या loves है, like this. ठीक है? Now see, my uncle got a new toy. Now here is a naming word. देखो, जैसे naming word क्या है? Uncle. उनका एक नेम है, जब आप उनको बोलते हो अंकल. अंकल इज अ नेमिंग वर्ड. गॉट अ न्यू टॉय. टॉय इज ऑल्सो अ नेमिंग वर्ड. जैसे बोलते हैं आई हैव माई टॉयज, ये मेरे टॉयज हैं, तो आप उसको क्या देते हो? एक नेम देते हो कि ये मेरे खिलौने हैं, दैट आर माई टॉयज. इन दिस देर आर टू नेमिंग वर्ड्स, अंकल एंड टॉय. यू हैव टू सर्कल दिस टू वर्ड्स. द गर्ल वॉज प्लेइंग विद अ डॉल. नाउ सी दिस girl, there is a girl, she is a girl, that the girl is a name, that is a naming word. Playing, playing is a doing, वो काम कर रही है, that is doing, not a naming word. In the park, park is a naming, that we are going to a park. हम उसको एक नाम से बुलाते हैं ना कि वो एक park है. That means you have to circle two words, girl and doll. Children were playing in the park. Now here two are naming words, children and park. Two naming words in this one is children and park. My grandma made sweets for me. जो मेरी दादी माँ है वो मेरे लिए क्या बनाती है? Sweets. In this we are having two naming words, that are grandma and sweets. My mother loves me very much. अब आपके जो मम्मा है, आपने बोला मेरे मम्मा मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, तो इसमें नेमिंग वर्ड क्या है? मदर. माई मदर लव्स मी वेरी मच. द नेमिंग वर्ड इज मदर. इन दिस द नेमिंग वर्ड इज मदर. ओके, नाउ कम टू योर लास्ट पोर्शन, दैट इज योर राइटिंग पोर्शन. इन दिस यू हैव टू फिल इन द ब्लैंक्स. उन्होंने आपको ना एक ब्लैंक्स दिए हैं, जो आपने क्या करनी है? फिल करनी है चैप्टर को रीड करके. जो जो आपने चैप्टर में रीड किया था, यू हैव टू कंप्लीट दैट लाइन्स, दैट इज राइटिंग पोर्शन. कंप्लीट द सेंटेंसेस गिवन बिलो. टूडे वी लर्न अबाउट डैश. अब इस चैप्टर में उन्होंने फर्स्ट में बताया है कि टीचर ने आज क्या बताया. डियर स्टूडेंट्स, टूडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट ग्रैंड पेरेंट्स. सो यू हैव टू पुट ग्रैंड पेरेंट्स हियर. कि टीचर ने आज उनको क्या पढ़ाया है? ग्रैंड पेरेंट्स के बारे में. स्तुति एंड राघव लिव इन डैश. स्तुति एंड राघव कहाँ रहते हैं? इन स्मॉल फैमिली. ठीक है, स्तुति एंड राघव लिव इन स्मॉल फैमिली. माई ग्रैंड फादर टेल्स मी डैश. अब इसमें जैसे आपको बताया था पहले भी, मोहित के जो ग्रैंड फादर, उसको क्या सुनाते थे? स्टोरीज. इन्होंने सिंपल हमें क्वेश्चन पूछा है, माई ग्रैंड फादर टेल्स मी स्टोरीज. When my grandparents are ill, I dash. अब ये टीचर ने बोला था कि जब भी आपके grandparents बीमार होते हैं तो आपको क्या करना चाहिए?
look after them. When my grandparents are ill, I look after them. You all have to complete your work and you all have to send me the pictures of your work in my personal number, not in your group, beta. Aapko group mein send nahi karna, theek hai? आप ग्रुप में नहीं सेंड करेंगे, आप में हमको पर्सनली सेंड करेंगे जो भी आपने सेंड करना है. और क्वेश्चन आंसर्स यू हैव टू डू इट वेरी केयरफुली बिकॉज दिस पोर्शन दैट इज योर क्वेश्चन आंसर पोर्शन यू हैव टू कंप्लीट इन योर नोटबुक. आप नोटबुक पे करेंगे एंड फर्स्ट लाइन ऑफ योर नोटबुक दैट यू हैव टू यूज एज आई यूज्ड, यू हैव टू यूज्ड लेसन टू. वो आप फर्स्ट लाइन जो आपके होते हैं ना कॉपी में, दैट आप उस पर लिखेंगे लेसन टू माई ग्रैंड पेरेंट्स. और आप में बुक में एक लाइन लगी होती है उस पर आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, डेट एंड डे. यू हैव टू मेंशन द डेट ऑन विच डेट यू आर डूइंग योर वर्क एंड डे. यहाँ पे आपकी मार्किंग होती है जहाँ पे वो मार्किंग लिखते हैं ना. एंड वन थिंग मोर, उस मार्किंग में आप लिखेंगे डेट डे और उसी मार्किंग में हमेशा होता है क्वेश्चन नंबर वन आंसर नंबर वन. जैसे है ना क्वेश्चन नंबर वन वो आपकी अंडरलाइन इधर मार्किंग में आएगा, आंसर वन आपके इधर आएगा. You have to write in English जो आपको होते हैं yes, जैसे yes विन है after the lines, वो आपकी line finish हो जाएगी उसके बाद आप लिखेंगे, ठीक है. You have to write it very carefully and neat and clean handwriting. Your pencil must be sharpened. आपकी pencil अच्छे से sharp हो और handwriting अच्छी हो. You don't have to rub it again and again. आप बार बार rub नहीं करेंगे, otherwise आपकी जो notebook है एक तो वो dirty होगी और वो tear कर सकती है, वो फट सकती है, ठीक है. You all have to do your work and send me your work whenever you have done with your work. Thank you so much and wait for my next class. Thank you so much.